हेलो हाय आपण समस्त नमस्कार। आपण मैंने सब केमती अच्छे मु तो बहुत भलर अच्छी आप सब भलरे सुख रुहतु। आज ब्लॉग रे आपण मैंने कौन अच्छी घरे आज कौन रोषे बस अच्छी मुझे कौन खाइबी बेचारा देखिए। आज घरे दीपर रे भात ये डाली कलरा भजा कखाडंक बेसर फ्राई चलो खाए स्टार्ट करिया। ना आउ देखे दार अच्छे चेक है ना गरम पानी बो तोर सुमार खाऊ भात देबी के लुण देलु लुण ले से घरे रोते ना मुझे जान नी खुड़ी कहले जाइलु ये करिया कौन वैक्सीन ना जाइलु खुड़ी कहले यहाँ पुराना घर सी आगे रोते मुझे जान नी आज राति खाइबारे भात बुट आलू छुंक तरकारी खाए स्टार्ट करिया।